भाई लगता है मछली आ गई है ना, कोई छोटी सी लग रही है, छोटा सा दोथर, व्हाइट स्नैपर ना, व्हाइट स्नैपर। यार इसको अब रिलीज कर दे। हाँ भाई, हाँ आ गई, ये आ गई भाई। यार वो गैफ लेके आओ, गैफ किधर है भाई? बहुत बड़ा दाना है यार, बहुत बड़ा दाना है, गैफ लेके आओ भाई। पानी के अंदर इतना करंट है, लाइफ जैकेट हमने पहनी हुई है, लेकिन पानी जो है ना उस तरफ लेके जा रहा है। ये सुभान भाई कूदने जा रहे हैं आप लोगों से दुआ की दरखास्त से। चलो चलो शलवार के साथ कूदो भाई। 1 गो। यार अपनी आंखें दिखाना, अपनी आंखें। ये देखो भाई, ये पानी में रहते और इनकी आंखें देखो यार। ये ऊपर। मैं क्या सोच रहा हूँ पता है, लाइफ जैकेट पहन लो। हाँ आजा सैम, कहाँ गया तू डर के? रेस्क्यू रेस्क्यू। अस्सलाम वालेकुम पार्टनर्स, वेलकम बैक टू मेरीटाइम मार्वल। भाई आज जो है हम रफ सी मैंग्रोव्स, पिछले व्लॉग्स आपने देखे उसमें हम करके आए, और अब जो है वो मैंग्रोव से निकल गए। बाहर जाने का बहुत डर लग रहा था, तो हमने कहा थोड़ी बहुत यहाँ फिशिंग कर लेते हैं ना। तो यहाँ फिशिंग करने के लिए रुके, और जो है वो बिल्कुल मैंग्रोव्स, यहाँ से इस गली से निकले हम बाहर, ठीक है। और यहीं पे जो है हम खड़े रह गए हैं फिशिंग करने के लिए थोड़ी बहुत, और देखते हैं थोड़ी सी हवा कम होगी तो फिर रफ सी में दोबारा जाके जो है हम वापस जाएंगे। तो अब फिशिंग करने के लिए यहाँ खड़े हुए, देखते हैं यार मछली वछली आती है नहीं आती है ना, थोड़ा सा टाइम पास। भाई लगता है मछली आ गई है ना, कोई छोटी सी लग रही है। ये देखो ये देखो ये देखो, ये छोटा सा दोथर, व्हाइट स्नैपर ना, व्हाइट स्नैपर, छोटा सा बिल्कुल चुन्ना मुन्ना सा। यार इसको अब रिलीज कर दे। ये बड़ा होगा ना, फिर हम दोबारा आएंगे इसको लेने के लिए। कैच एंड रिलीज। ये भाई जा रहा है वापस, तो मैं छोड़ता हूं। स्लिप हो गई। देखो भाई आज का शौक जो है ना पूरा, इतने कोई अरसे के बाद जो है ना पूरा हो रहा है ना शौक, फील आ रहा है, फील फिश का। यार मुझे चाहिए केकड़े भाई। ये सेकंड स्ट्राइक हमारी यार, टाइम पास करने के लिए जो है ना। अरे मिस हो गई अभी मेरे सामने उससे निकली है, निकल गई यार। अच्छा लगा ना है यार, चलो कोई बात नहीं। अजत ने पकड़ ली भाई, अजत ने इधर से अरे अजत ने तो अच्छी पकड़ी है यार, लेडी फिश, वेरी गुड यार। हाँ ये क्या लड़कियां पकड़ रहे हो यार, क्या कर रहे हो ये? औरतें चाहिए। हाँ भाई, हाँ आ गई, ये आ गई भाई। ये थर्ड स्ट्राइक। ये भाई हमने पकड़ा। इसको कपड़दार, इसको क्या कहते हैं, उसको इंग्लिश पता है कुछ? यार ये भी बहुत छोटी है यार, मैं इसको बड़ी करके पकड़ूंगा। मैं इसको भी रिलीज कर रहा हूँ। आ गई ये भाई, ये देखो, ये मैं रिलीज कर रहा हूँ, इसको रिलीज कर रहे हैं। ये गई, पानी में गई। आज यार इसी का मजा आएगा, पकड़ के फेंकते जाओ यार। यहाँ तो मजा आ रहा है मछली फिश करने का भाई। पूरी टीम जो है ना वो फिशिंग कर रही है, सैम, साजिद और आगे दायान। भाई दायान की कवरेज करके आए आप वहां पे। खटप्पा दाना ही नहीं लगा पा रहा, मछली लेके जा रही है, चारा लेके जा रही है, कांटे में नहीं फंस रही है, चारा लेके जा रही है। आ गई अगेन। यार वो गैफ लेके आओ, गैफ किधर है भाई? बहुत बड़ा दाना है यार, बहुत बड़ा दाना है, गैफ लेके आओ जल्दी, गैफ लेके आओ। देखो व्हाइट स्नैपर दोबारा आ गया यार। ये वही आ रहा है बार बार घूम के। नहीं उससे छोटी है, अच्छा चलो भाई। इसको यार ये तो बड़ी मार लगा, वो वीडियो के चक्कर में निकल ही गया। देखो यार ये है ना, आवाज आ रही है इसके साथ। हाँ हाजी निकालेगा, हाजी प्लीज हेल्प। रिलीज अगेन, रिलीज। यार कैसा जबरदस्त है यार, इसको अब चाहिए बड़ा दाना। गई यार। अब है मेरा थोड़ा छोटा सा ब्रेक, नमाज, जोहर की नमाज का टाइम है। जोहर की नमाज के बाद जो है ना दोबारा स्टार्ट करते हैं। भाई किबला चेक करें किस तरफ है। और यार बड़ी मस्त हवा चल रही है वैसे यार, है वेदर बहुत अच्छा मिला है आज हमें।
खाली हो गया यार उमर, यार क्या कर रहा है तू यार। ले गई यार, तुम्हारा ही चारा लेके जाती है यार मछली। अभी भी सबसे ज्यादा रैंकिंग सलमान भाई के ऊपर है। आई एम द फर्स्ट। 3-4 स्ट्राइक हो गई आपकी। जी जी, मत लगाना जाना। करंट बहुत ज्यादा है, लो टाइड लग गई है और जो है ना अब मछली नामुमकिन है। अब लगता नहीं है कि मछली आएगी। चारे ही तो ऐसा हुआ चारा ले गई। अबे चारा खत्म कर रहा है यार अज्जत, यार क्या कर रहा है यार, मछली तो ला नहीं रहे हो यार। ले गए, क्या करूं? कह रहे मेरे एरिया में क्यों डाली है, इधर निकली तो मेरी डोर हो जाएगी। खाली हाथ भाई, खा के चली गई। ये अज्जत वापस आ गया। ये मछलियों को खाना खिला भाई, ऐसे ही खिलाते हैं ना, ये इसमें लगा लगा के क्यों खिला रहे हो? जेडीसी है ना मेरी। अच्छा जेडीसी है। भाई ये थोड़ी देर पहले जो मैं आपको बता रहा था ना कि यहाँ पे मैंग्रोव काटते हैं, ये 2 लड़के अभी ये हमारे आगे खड़ी हुई है, आगे बोट खड़ी हुई है, वो ये लड़के 2 उतरे और ये देखें मैंग्रोव की लकड़ियाँ काट, नज़र आ रहे हैं आपको? ये मैंग्रोव की इस तरह ये लकड़ियाँ काट के जो है ना वो आग जलाने के लिए, खाना पकाने के लिए, जो कि गलत है। ये आ गई दायान को भी आखिरकार मछली आ ही गई। ये भाई ये देखो, ये आ गई, ये छोटा सा ये वही वाली व्हाइट स्नैपर है। आपने ये पकड़ी है इसमें। मैंने जो छोड़ी है इसे उठा ली यार, ये जूम करके दिखा तो बड़ी लगे। हाँ ये देखो इतनी बड़ी मछली आ गई यार, ये इतनी बड़ी, मेरा हाथ तक जाएगा। इतनी बड़ी मछली है। जबरदस्त भाई, जबरदस्त जबरदस्त। छोड़ दो यार, इससे पहले मरना। भैया फिशिंग का सीजन, फिशिंग का जो है ना वो सीन तो जो है ना वो एंड हो गया। मतलब हम जो थोड़ी छोटी छोटी फिशेस पकड़ी हमने, शौक पूरे किए कितने महीनों के बाद, तो वो तो हो गया अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट। अब जो है वो स्विमिंग करते हैं और फिर यहाँ से वापस जो है ना वो निकलते हैं। तो मिलते हैं पानी में। ये देखो ये लाइफ गार्ड, ये देखो। मुझे बचा लेना, बाकी सब चले भाई चले पानी के अंदर। सीरियसली बहुत बहुत वो है, करंट है भाई। पानी के अंदर इतना करंट है, लाइफ जैकेट हमने पहनी हुई है, लेकिन पानी जो है ना उस तरफ लेके जा रहा है। ये सुभान भाई कूदने जा रहे हैं। आप लोगों से दुआ की दरखास्त है। ड्रोन भी हमारे रखवाली कर रहा है और ये हमारे दोस्त। चलो जुबान में रेडी है, चलो चलो शलवार के साथ कूदो भाई। अबे कूदो जल्दी, बन रही है वीडियो। चलो चलो 3, 2, 1 गो। ये कह रहे हैं कि 24 घंटे हम लोग पानी में रहते हैं भाई। ये वाले भाई क्या बात है इनकी। हम 10 मिनट पानी में जाते हैं, हमारी हालत हो जाती है। ये दूसरा खिलाड़ी जा रहा है हमारा, ये 3, 2, 1 ले मेरा भाई। सर के मुंह पे कूद गया। यार अपनी आंखें दिखाना, अपनी आंखें। ये देखो भाई, ये पानी में रहते और इनकी आंखें देखो यार। ये देखो, ये होती है स्विमिंग, ये होती है स्विमिंग। सुभान भाई सीखो इनसे। ये देखो सैम भाई, ये स्विमिंग है। ये देखो क्या बात है इनकी। आप लोग ये देखें कि रस्सी के बगैर कोई स्विमिंग कर ही नहीं रहा, और वो एक जवान जो बिना रस्सी बिना लाइफ जैकेट के पानी में है भाई। क्या फर्क है भाई, बिल्कुल नहीं थक रहा बंदा भाई। सांस देखो इनकी कैसी कंट्रोल में है। हाँ तो भाई स्विमिंग हो गई सबकी, और जो है वो अब जो है हम निकल पड़े वापस। एक और नया टास्क हमारे लिए कि हम जो है वो रफ सी से होके दोबारा जो है हम अपने क्लब तक जाएंगे ना। तो ये एक बड़ा टास्क है, दिखाते हैं आपको क्या यहाँ के मनाजिर है ना, कैसे पहुंचते हैं हम। भाई ये देखिए वापसी का सफर कितना मुश्किल हो गया। आगे सारे गीले हो गए, ऐसा लग रहा है कोई तेज तूफान आया हुआ है। मैंने अभी बोट स्लो की है, लेकिन ये जो ओस्मो हमने लगाया है उसमें सारे शॉट्स जो है ना वो कवर किए हैं। वो सारे जो है ना अभी देख लोगे, बैकग्राउंड में चला रहा हूँ मैं आपके लिए। तो सीन ये अभी थोड़ी सी स्लो कर दी है, लेकिन जो है ना इसीलिए वापसी अंदर हम मैंग्रोव के अंदर गए थे। हमारे जो लास्ट व्लॉग में आपने देखा था ना, तो मैंग्रोव में इसीलिए गए थे, मैंग्रोव आने का प्लान नहीं था। लेकिन अब जो है वापसी बहुत खतरनाक हो गया, मुश्किल हो गया, पता नहीं कैसे जाएंगे। ये देखे ये देखे ये देखे आगे देखे, ये देखे ये बोर्ड उठ रही है, ये देखे
ये ऊपर आगे सलमान भाई बैठने के लिए वैसे जिगरा चाहिए। मैं गया हूँ, हाँ। 2 मिनट भी नहीं बैठ सका हूँ। बहुत मतलब बहादुर बन के गया था मैं। ऐसा ही है। 2 मिनट में गिरा हूँ और चुप करके वापिस अंदर। बहुत रफ पानी है। ये देखिए भाई, देखिए भाई, ये जो है ना बोट चलाना भी बड़ा मुश्किल काम है यहाँ पे। ऐसे कि कैसे लहरों के ऊपर से निकालनी है, साइड से निकालनी है, ये होती है टेक्निक। तो मैं चला रहा हूँ टेक्निक, मुझे कुछ कुछ पता है, लेकिन मेरे साथ जो है ना ये एक्सपर्ट है जो मुझे गाइड कर रहा है। हाजी सही चला रहा हूँ, थोड़ा सा क्रॉस कर दूं। मुझे क्रॉस पे ज्यादा डर लग रहा होता है वैसे बेसिकली। यार अब मैं आगे जा रहा हूँ पकड़ के मैं, यार मुझे तो मैं क्या सोच रहा हूँ पता है, लाइफ जैकेट पहन लो। हाँ, ये लाइफ जैकेट इधर लगाने के लिए नहीं है। जो हमारे सब्सक्राइबर देख रहे होंगे ना, वो बोल रहे लाइफ जैकेट इधर लगाइए, खुद ऐसे ही बैठे हुए। अरे हमारा कैमरा कहाँ गया? ओस्मो ही तो गिरा है, गिर गया, ले गया। आजा सैम, कहाँ गया तू? डर के आगे जीते। भाई अब थोड़ा सा कुछ सुकून में आ गए, अंदर आ गए हम। ये वापस सुकून में बोलते हैं और ये पानी आना स्टार्ट हो जाता है। अब जो है वो दोबारा अंदर की तरफ जाएंगे हम। अच्छा खासा जो है ना वो गीले हो गए वापस ये लोग। यार थोड़ा आगे करो यार साजिद, डूबने वाली है, अकेले यार। थोड़ा सा आपको पता है एक सीन, मैं भी जब बाइक पर था मेरी भी क्या भूल गई थी सारे बदल में। रेस्क्यू अरे यार रेस्क्यू हो गई क्या? रेस्क्यू कर ली। यहाँ पे हमारा ये वाला एडवेंचर फिशिंग और स्विमिंग वाला यही पे एंड होता है। हम खैर खैरियत से जो है ना वापस चैनल के अंदर आ भी गए। देखा आपने कितनी वेव्स थी और किस तरीके से हम गए। जाते वक्त तो फिर भी थोड़ा सा कम था, लेकिन वापसी जो है ना वो ज़्यादा मुश्किल हो गई थी, क्योंकि जो है विंड थी वो हमारे अगेंस्ट थी और हम अगेंस्ट जा रहे थे विंड के। तो खैर खैरियत से पहुँच गया अल्हम्दुलिल्लाह। और अब जो है वो ये वाला एडवेंचर हमारा यही पे एंड होता है। ये तो बहुत ही ज़्यादा कोई एक्सट्रीम हो गया था, लेकिन ये यही पे एंड होता है। इंशाल्लाह दोबारा मिलेंगे नए एडवेंचर के साथ, नए ब्लॉग के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह हाफ़िज़।